الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نظر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخطى بزرقته قصة مختصر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم الله تبارك وتعالى جل شانه وعم نواله دی حمد و ثناء اور حضور نبی کریم رؤوف الرحیم سرور سروران حامی بے کساں سید مرسلان صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم دے دربار در بار دے اندر ہدیہ درود و سلام عرض کرنے تو بعد گرامی قدر حضرات قرآن مجید فرقان حمید دی ایک آیت مقدسہ تلاوت کیتی ہے جس دے اندر
अल्लाह करीम ने मस्जिद की अजमत व शान को बयान फरमाया है। मस्जिद जमीन के ऊपर खाना खुदा है। उम्मत मुस्लिमां दी इबादतगाह है। मस्जिद जिस आबादी के अंदर होए उस आबादी वालियां दे मुसलमान होने की अलामत और निशानी है। मस्जिद जाना जन्नत जान का जरिया और सबब है। मस्जिद के अंदर बाजमात नमाज अदा करना मुसलमानों की एक इज्तिमाई हैसियत को उजागर करता है। अलगरज मस्जिद के बेशुमार फजाइलो मराकात कुरानो सुन्नत के अंदर मौजूद ने, जिहड़ी आयत करीमा पढ़ी है। अल्लाह करीम इरशाद फरमांदा है, इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाह, अल्लाह दिया मस्जिदां ओही आबाद करते ने, ओही तामीर करते ने। मन आमना बिल्लाह, जो अल्लाह ते ईमान रखते ने। व अकाम सलाता, और नमाज अदा करते ने। व आत ज़का, और ज़कात अदा करते ने। वलम यख्श इल्लल्लाह, और अल्लाह तो सिवा किसी तो नहीं डरते। फासा, पस अन करीब उलाइका अन यकूनु मिनल मुहतदीन, ये लोग हिदायत वालियां दे विचू होंगे। यानी इस आयत मुबारक के अंदर सूरा तौबा की आयत नंबर 18 है। इस दिन अल्लाह ताला ने मस्जिद नो तामीर करना और मस्जिद नो आबाद करना ये ईमान वालियां दी निशानी इरशाद फरमाई कि ईमान वाले ही मस्जिद नो तामीर भी करते ने और ईमान वाले ही मस्जिद नो आबाद भी करते ने। दोनों बातां लाजमी ने। सिर्फ तामीर कर देना और उसनु आबाद ना करना, ये आबाद ना करना भी गुनाह है। और जिसते मस्जिद की जरूरत होवे उत्थे मस्जिद का ना होना भी गुनाह है मुसलमानों की आबादी के अंदर। तो ईमान वालियां दे बारे अल्लाह करीम इरशाद फरमांदा है कि मेरा घर जो है मसाजिद जिहड़ियां ने इन्हां नूं ईमान वाले ही तामीर करते ने और ईमान वाले ही इन्हां नूं आबाद करते ने। क्योंकि मस्जिद के अंदर आना नमाज अदा करना ये बंदे दे ईमान दी निशानी है। हदीस पाक के अंदर आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस बंदे नो तुसी मस्जिद विच आंदियां जांदियां वेखो ओ दे ईमान दी गवाही दियो। यानी इस बात दे गवाह हो जाओ कि जिहड़ा बंदा मस्जिद विच आ जा रहा है यकीनन ये बंदा ईमान वाला है।
غیر مسلم دا تے مسجد وچ کم ہی کوئی نہیں, مسجد وہی جائے گا جڑا ایمان والا ہوئے گا. تو سرکار کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس بندے دے ایمان دے گواہ بن جاؤ جس نو تسی مسجد دے اندر آندیاں جاندیاں ویکھو. دوسرے مقام تے اللہ کریم نے ارشاد فرمایا فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. ان گھراں دے اندر جنہاں نوں بلند کرن دا حکم اللہ نے دتا ہے اور انہاں دے اندر اللہ دا نام لیا جاندا ہے, اللہ دی تسبیح کردے نے, انہاں مسجداں دے اندر صبح بھی شام بھی, او مرد جنہاں نوں کوئی اللہ دے ذکر تو غافل نہیں کر سکدا, نہ کوئی سودا اور نہ کوئی خرید و فروخت, اور اے نماز اور زکات ادا کرن والے نے. یعنی اس آیت مبارکہ دے اندر سورہ نور دی آیات طیبات نے انہاں دے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ مسجداں دے اندر اللہ دا نام لینا, اللہ دی تسبیح بیان کرنا. تو فرمایا اے او مرد صبح و شام مسجد دے اندر اللہ دا نام لیندے نے جنہاں نو کوئی غافل نہیں کر سکتی کوئی چیز, نہ ہی اپنا کاروبار خرید و فروخت سودے بازی کوئی شے بھی انہاں نو اللہ دے ذکر تو غافل نہیں کر سکتی. ایسی عظمت اللہ کریم نے انہاں دی بیان فرمائیے جڑے لوگ مسجد وچ آ کے تے اللہ دا ذکر کردے نے اور اللہ دی تسبیح اور پاکی بیان کردے نے. اور اگے انہاں دی صفت ایک ارشاد فرمائی, ارشاد فرمایا یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. فرمایا اور اے مسجد دے اندر آ کے اللہ دا ذکر کرن والے, اللہ دی تسبیح کرن والے اے اس دن تو ڈردے نے جدوں دل الٹ دتے جان گے, اکھاں الٹ دتیاں جان گیاں, یعنی قیامت دے دن تو اے ڈردے نے. لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ, تاکہ اللہ انہاں نوں بدلہ دےوے انہاں سب کماں دا اور انہاں نوں اپنے فضل دے نال زیادہ اجر عطا فرمائے. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اور اللہ روزی دیندا ہے جس نو چاہندا ہے بے حساب رزق عطا فرماندا ہے. کتنیاں صفتاں اللہ پاک نے نمازیاں دیاں مسجد دے اندر آن والیاں دیاں رب کریم نے بیان فرما دیتیاں کہ جڑے مسجد چاہ کے اللہ دا ذکر کردے نے, اللہ دی تسبیح بیان کردے نے, اے او لوگ نے جنہاں نو دنیا دی کوئی شے رب دی یاد تو غافل نہیں کردی. ایک خوبی انہاں دی اے بیان فرمائی کہ کاروبار ہوئے خرید و فروخت ہوئے کوئی شے بھی انہاں نو نماز تو ذکر اللہ تو روک دی نہیں. پہلی خوبی اے بیان فرمائی. دوسرا فرمایا کہ انہاں دی خوبی یہ کہ وہ قیامت والے دن تو ڈردے نے.
कयामत दे दिन दा खौफ है उन्हां दे दिल दे अंदर। जाहरी बात है नमाज वास्ते ओ ही आएगा जिदे दिल विच अल्लाह ताला दी जात दा डर और खौफ होएगा। और तीसरी बात अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाई वल्लाहु यरज़ुकु मन यशाउ बिगैर हिसाब, कि अल्लाह ताला जिसनु चंद है बेहिसाब रिज़्क अता फरमांदा है। इदे विच अल्लाह करीम ने मस्जिदां नू आबाद करन वाले जिहड़े ने उन्हां दे बरकत रिज़्क नू रब्बे करीम ने बयान फरमाया है कि उन्हां दे रिज़्क अंदर अल्लाह ताला बरकतां अता फरमांदा है जिहड़े मस्जिद दे अंदर आके अल्लाह दा जिक्र करदे ने, नमाज अदा करदे ने, मसाजिद नू आबाद करदे ने। तीसरे मकाम ते इरशाद फरमाया सूरा बकरा दी आयत नंबर 114 है। खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह अन युज़कर फी हस्मुहु वसअ फी खराबिहा उलाइक मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन लहुम फिद दुनिया खिज़्यूं वलहुं फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम। इस आयत मुबारका दे अंदर अल्लाह पाक ने उन्हां लोगां दी मुज़म्मत बयान कीती है जिहड़े लोग मस्जिदां दी गैर आबादी दा सबब बणदे। इरशाद फरमाया कि उस तों वड्डा जालिम कौन होएगा जिहड़ा लोगां नूं अल्लाह दियां मस्जिदां दे अंदर उसका नाम लैण तों रोके। ऐं युज़करा फी हस्मुहू, कि जिहड़ा मस्जिदां नूं गैर आबाद करन दी कोशिश करदा है, लोगां नूं रोकदा है मस्जिद च आण तों अल्लाह दा नाम लैण तों, वसअ फी खराबिहा, ते मस्जिदां नूं गैर आबाद करन दी कोशिश करदा है। फरमाया उस तों वड्डा जालिम कौन हो सकता है। अल्लाह फरमांदा है उलाइका मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीना, कि इन्हां नूं ते चाहीदा सी कि इह मस्जिद च डरते हुए दाखिल हुंदे, मेरी जात का खौफ इन्हां नूं हुंदा और ये डरते हुए दाखिल हुंदे। लहुम फिद दुनिया खिज़्युन, दुनिया की रुसवाई तो, वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, और कयामत वाले दिन दे दर्दनाक अजाब तो डरते और मस्जिद के अंदर दाखिल हुंदे। लेकिन फरमाया ये ऐसे लोग ने कि जिहड़े दूसरियां नूं भी मस्जिद च आण तों रोकदे ने और गैर आबाद करन दी कोशिश करदे ने। हुण जरा बात नूं समझना है कि कौन है जिहड़ा मस्जिद च आण तों रोकदा है, किसे नूं मस्जिदां नूं वीरान करन दी कोशिश करदा है। सिर्फ ओ ही बंदा नहीं कि जिहड़ा मस्जिद दे गेट नूं ताला मार देवे, मस्जिद नूं बंद कर देवे, ते सिर्फ ओ ही रोकण वाला है ना। एक पहला मसला तो इस तों ये मालूम होया कि मस्जिदां नूं बंद करना नाजायज और गुनाह है। किसे नूं ये इजाजत नहीं है कि वह लोगों नूं मस्जिद च आण तों रोक सके, मस्जिदां नूं बंद कर सके, पहली बात। और पहली सूरत मसाजिद नूं गैर आबाद करन दी। दूसरी सूरत है कि अगर कोई बंदा मस्जिद नूं बंद ते नहीं करदा लेकिन मस्जिद दे माहौल नूं खराब करदा है, मस्जिद च शोर शराबा करदा है, मस्जिद दे अंदर शरारत करदा है, जिसकी वजह तो नमाजी डिस्टर्ब होंदे ने, तो ऐसा बंदा भी इस मुजम्मत दे अंदर दाखिल है कि जिदे शर की वजह तो लोग मस्जिद के अंदर आना छड़ देन। लोग ये समझन के इस नालों
घर पढ़ लो या किसी और मस्जिद चले जाओ, इत्थे सुकून कोई नहीं। ऐसा बंदा भी इस मुजम्मत दे अंदर दाखिल है। तीसरे नंबर ते अगर कोई ऐसा इमाम है जेड़ा अखलाकी तौर ते ठीक नहीं है, नवासियां दे नाल अच्छे अखलाक नाल पेश नहीं आंदा, रवैया ठीक नहीं रखता और उसकी वजह तो लोग नमाज अल नहीं आंदे, तो वह भी इस दे अंदर दाखिल है। चौथे नंबर ते अगर मस्जिद की इंतजामिया कमेटी है और उन्हों का रवैया इस किस्म का है कि मस्जिद के उपर अपनी हुकूमत करना चाहते, अपनी मर्जी चलाई, नमाजिया का ख्याल ना किया बल्कि अपनी मनमानी की और इंतजामिया की जिहड़ी है अपना इजारादारी, उसकी वजह तो लोग डिस्टर्ब होते ने, तो इंतजामिया भी इस दे अंदर दाखिल ने। यानी हर वो बंदा जिदी हरकतों की वजह तो मस्जिद गैर आबाद हो, नमाजी कम हो जाए, वह हर बंदा इस मुजम्मत के अंदर शामिल है। चाहे वह कोई नमाजी हो, नमाज पढ़ने वास्ते आता है तो मस्जिद शरारत करता है, लड़ाई झगड़ा की कोशिश करता है, चाहे इंतजामिया कमेटी है उन्हों का रवैया इस किस्म का, जिहड़ा भी बहरहाल होएगा मस्जिद की गैर आबादी का जिहड़ा सबब बनेगा उहदे वास्ते यह मुजम्मत है कि वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह अन युज़कर फी हस्बहु वसअ फी खराबिहा, कि उस तो वड्डा जालिम कौन है जिहड़ा अल्लाह दियां मस्जिदां नूं गैर आबाद करन दी कोशिश करता है। और गैर आबाद करने की एक कोशिश यह भी है कि लोग अगर मस्जिद की खिदमत नहीं करते, मस्जिद दियां जरूरतां पूरियां नहीं होंदियां, मस्जिद के अंदर सफा कोई नहीं है या मस्जिद के अंदर पानी कोई नहीं है या ऐसे जिहड़े मस्जिद के इंतजाम ने वह ही कवर नहीं है, और उसकी वजह है कि मस्जिद को बैलेंस कोई नहीं है या लोग मस्जिद की खिदमत नहीं करते, तो यह भी वो अहले ग्रां अहले करिया या अहले महल्ला का यह गुनाह और उन्हों का कसूर और गलती है। सबनों मस्जिद की खिदमत इस तरह करनी चाहिए कि मस्जिद के जिहड़े अखराजात हैं और मस्जिद का जिहड़ा निजाम है वह डिस्टर्ब ना होवे। अगे एक मकाम ते खालिक कायनात ने इरशाद फरमाया कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर सूरतुल जिन दी आयत नंबर 18 है, इरशाद फरमाया वअन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउऊ मअल्लाहि अहदा, फरमाया बेशक मस्जिदां अल्लाह वास्ते ने, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ اور بے شک مسجداں اللہ واسطے نے۔ اس تو پہلی بات تے اے معلوم ہوئی کہ مسجد دے اندر کسے دی حکومت اور کسے دا زور نہیں چل سکدا کیونکہ مسجداں اللہ دا گھر نے، इत्थे आके किसे दी जागीरदारी जिहड़ी है वह नहीं चल सकती। दूसरी बात और दूसरा मसला यह मालूम होया कि मस्जिद जदों भी तामीर की जाए तो इखलास नीयत खलूस नीयत होना चाहिए है कि फकत अल्लाह की रजा वास्ते तामीर की जाए, उस दे अंदर कोई रियाकारी या तसन्नो बनावट या लोगों नूं विखाड़ा जिहड़ा है वह उहदे विच नहीं होना चाहिए। बल लोग कहणगे फलाने बड़ी मस्जिद बनाई है, क्या बात है, कि हर तरफ शोरा होएगा। इस नीयत नाल मस्जिद बनाना तो फिर उसका सवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि अल्लाह फरमांदा है वअन्नल मसाजिदा लिल्लाह, मस्जिदां अल्लाह वास्ते ने, यानी जिहड़ा भी तामीर करे इसनों फकत अल्लाह दी रजा वास्ते ही तामीर करे। अपना नाम रोशन करना या अपने नाम का डंका बजाना इस वास्ते मस्जिद तामीर करेगा तो सवाब तो महरूम रहेगा।
अगर शाल फरमाया मानल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा के अल्लाह दे नाल मस्जिदां दे अंदर अल्लाह दे नाल किसी होर दी इबादत ना करो। यानी मस्जिद दे अंदर फकत अल्लाह दी इबादत कीती जाएगी उस वहदहू ला शरीक दी। इरशाद फरमाया मेरे तो सिवा किसी होर दी इबादत ना करो। इस आयते करीमा नु पढ़ के आ दूसरे यार लोग जेड़े ने वो धोखा देन दी भी कोशिश करते ने और फतवाबाजी भी करते ने कि आयत दा माना और तर्जमा ये करते ने कि फला तदउ मअल्लाहि अहदा, अल्लाह तो सिवा किसे नु ना पुकारो। तो तुसी जेड़े हो तुसी या रसूल अल्लाह कहंदे हो या नबी अल्लाह कहंदे हो या अली कहंदे हो या गौस कहंदे हो तो इस वास्ते ये शिर्क है क्योंकि अल्लाह ताला फरमांदा है कि मेरे नाल किसी होर नू ना पुकारो। एक ते पहली बात है कि बुनियादी तौर पर तर्जमे दे अंदर डंडी मारी जाती है। तदऊ दा मुफस्सरीन ने माना किया है ताबुदू, यानी मस्जिद के अंदर अल्लाह तो सिवा किसी होर की इबादत ना करो। अपना मनमानी करना अपनी मर्जी नाल कुराने मजीद का माना करके तो लोगों के ऊपर फतवे दागना ये कोई इल्म नहीं है, जिहालत है। मुफस्सरीन ने इसका तर्जमा तदऊ बमाना ताबुदू कि अल्लाह तो सिवा मस्जिद के अंदर किसी होर दी इबादत नहीं करनी। तो जे ये कहिए कि अल्लाह तो सिवा किसी होर नू पुकारना नहीं, किसी होर नू पुकारोगे ते शिरक हो जाएगा। तो फिर मुअज्जिन ते पांच टाइम लोगों नू बुलांदा है अजान वास्ते, हैया अल सलात आओ नमाज की तरफ, हैया अल फला आओ कामयाबी की तरफ। होते पंज टाइम आवाज बुलंद करता है लोगों नमाज वास्ते पुकारता है तो क्या जरा अजान पड़ेगा वो इस्लाम से खारिज हो जाएगा? असि उस कहे तू दूजिया पुकार रहे लिहाजा तू मुशरिक हो गया। सोचने वाली बात है इस वास्ते। और दूसरी बात, किसे नु खुदा समझ के पुकारना ए शिर्क है। अल्लाह और माबूद समझ के किसी नु पुकारना ए शिरक है, रब दा महबूब समझ के पुकारना शिरक है नहीं है। उसी नमाज के अंदर कहने अस्सलाम अलैका अय्युहन नबियो, ए पुकार ही तो है, निदा ही तो ये है। तदऊ निदा ना करो ऐसी नमाज के अंदर अस्सलाम अलैका अय्युहन नबियो कहने ऐ अल्लाह के नबी तुहाडे ते सलाम होवे, तो जे फकत पुकारिया शिरक हो जाता है तो फिर तो ना कोई मुअज्जिन बचेगा ना कोई नमाजी बचेगा ना कोई कुरान पढ़ने वाला बचेगा। जो कुरान च पढ़ेगा या अय्युहर रसूल, एदा तर्जमा ही या रसूल अल्लाह बनता है, या अय्युहन नबियो ऐ अल्लाह दे नबी, तो फिर जिरा पढ़ना जाएगा दायरा इस्लाम को खारिज होता जाएगा ना। फकत जेड़ा बंदा अल्लाह तो इलावा किसी होर नु खुदा समझ के पुकारदा है वह शिरक होएगा। तो जे किसी नु अल्लाह दा बंदा समझ के पुकारिए ऐसी मुआशरे के अंदर एक दूजे नु पुकारते रहने आवाज भी मारते रहने निदा भी दे लेने किसी अल खुदा नखास्ता चोरी डकैती हो जाए किसी अल घर चोर दाखिल हो जाए तो आंढ़िया गवाढ़िया महल पुकारदा है जगांदा सारियां को मेरी मदद करो। तो असि उन्हें आखिए लब तू अपनी बचत वास्ते सानू बुलाया है मदद वास्ते तू खुद मुझ खाते ही गया है तू तो मुशरिक हो गया है। तो वह तो आखेगा ना भाई कि मेरा दुनिया का नुकसान हो मेरा दीन का भी बेड़ा गर्क की बैठे हो। लिहाजा फकत पुकारन के नाल शिरक नहीं हो जाता, मुशरिक बंदा नहीं होता। शिरक तो होता है जे किसी नू अल्लाह दा शरीक समझ के माबूद समझ के पुकारिए ते ता पुकारिया शिरक होता है, वरना पुकारिया शिरक नहीं। और इस आयत च पुकारन का नहीं बल्कि इबादत का माना लिया गया है कि अल्लाह तो सिवा किसी की इबादत ना की जाए।
وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، بے شک مساجد مسجد اللہ واسطے نے اور اللہ تو علاوہ کسی اور دی بندگی نہ کرو، کسی اور دی عبادت نہ کرو۔ سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلی رحمتہ اللہ تعالی علیہ، آپ نے بڑا پیارا کلام لکھیا اور بڑی خوب ترجمانی فرمائی عقیدہ اہل سنت دی۔ آپ فرماندے نے دل سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، دل سوئے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، دل تھا ساجد نجدیا پھر تجھے کو کیا، دل تھا ساجد نجدیا پھر تجھے کو کیا، اور بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے یا رسول اللہ کہا پھر تجھے کو کیا، یا رسول اللہ کہا پھر تجھے کو کیا، دل سوئے روزہ جھکا پھر تجھے کو کیا، دل تھا ساجد نجدیا پھر تجھے کو کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہنا اے شرک نہیں ہے، یا علی کہنا اے شرک نہیں ہے، اسی یا رسول اللہ کے نیانا تے نبی پاک علیہ السلام نو پکارنے آ تے معبود سمجھ کے نہیں پکار دے، اللہ دا محبوب سمجھ کے پکارنے آ، یا علی کہنے ہاں یا صدیق کہنے ہاں یا عمر کہنے آ یا عثمان کہنے آ، تے انہاں نو اللہ دے بندے تے رسول اللہ دے غلام سمجھ کے کہنے آ۔ کئی حدیثاں دسدیاں نے کہ جدوں قیامت دا دن ہوئے گا تے اللہ تعالی اپنے پیارے محبوب نو فرمائے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سے آدھے اندر حدیثاں موجود نے، اللہ اپنے محبوب نو فرمائے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بعض روایات دے اندر یا احمد دے الفاظ بھی موجود نے، تے او رب ہو کے تے اپنے بندے نو یا کہے تے کوئی فرق نہیں پیا ہوندا، تے اسی بندے ہو کے تے اس دے محبوب نو جے یا کہیے تے اسی کیویں مشرک ہو جاواں گے؟ یہ تو فتویٰ پھر نعوذ باللہ صحابہ کرام تو ہٹ کے، نبیاں تو ہٹ کے اللہ تعالی دی ذات تے بھی جا لگے گا۔ اس واسطے صرف پکارنا صرف یا رسول اللہ، چونکہ یہ عنوان نہیں ہے کہ میں اس پر دلائل دیواں، یہ زمنی صرف ایک بات میں عرض کیتی ہے تاکہ مسئلہ کلیئر ہو جائے کہ اسی انہاں نو پکارنے آ تے محبوب خدا سمجھ کے پکارنے آ، خدا سمجھ کے نہیں پکارنے۔ تو قرآن مجید فرقان حمید دیاں چار آیات طیبات آپ حضرات دے سامنے میں پڑھیاں نے، جنہ دے اندر اللہ کریم نے مسجد دی عظمت شان مقام نو بیان فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ میرے بندیو مسجد نو تعمیر کرو، مسجد نو آباد کرو، مسجد دی خدمت کرو، مسجد دے اندر اللہ دا نام بلند کرو، مسجد دے اندر اللہ دے نام دا ذکر کرو، اور مسجد نو فرمایا آباد کرنا اے ایمان والیاں دی نشانی ہے، مسجد نو تعمیر کرنا اے ایمان والیاں دی نشانی ہے،
लिहाजा ईमान वालिया नूं चाहीदा है कि जदों नमाज का टाइम हो जाए तो मस्जिद वाल आ जाओ, क्योंकि साडे ईमान और साडे मुसलमान होण दी पहचान है मस्जिद के अंदर जाना। मस्जिद के अंदर जाके फिर दुनियावी गुफ्तगू जिहड़ी है वह नहीं करनी चाहिए, दुनियावी गुफ्तगू तो परहेज करना चाहिए है। उलमा दी एक जमात का यह फतवा है जो कि कुतुब के अंदर मौजूद है कि मन तकल्लम फिल मसाजिदी बि कलाम दुनिया, कि जेड़ा बंदा मस्जिद के अंदर दुनियावी गुफ्तगू करता है احبط الله تعالى عنه عمل 40 سنه اللہ تعالی او دے 40 سال دے عملاں نو ضائع کر دیندا ہے۔ جڑا مسجد دے اندر بیٹھ کے تے دنیاوی گفتگو کردا ہے اتنا گناہ ہے مسجد دے اندر دنیاوی گفتگو کرنا۔ وجہ کی ہے؟ وجہ اے ہے کہ مسجد صرف عبادت واسطے بنائی گئی ہے ते दुनियावी गुफ्तगु करना चूंकि वह दुनिया का कम है, दीन का कम नहीं। फिर असीं दुनिया की गुफ्तगु कर लगे हाँ, झूठ भी बोल जाने, गीबत भी कर जाने, चुगलखोरी भी कर जाने, और इतने गुनाहों का इर्तिकाब होता है मस्जिद च बैठ के। लिहाजा शरीयत ने वह दरवाजा ही बंद कर दिता, फरमाया कि मस्जिद च बैठ के दुनियावी गुफ्तगु करनी ही नहीं। ना दुनियावी गुफ्तगु करने की इजाजत होगी, ना कोई झूठ बोलेगा, ना कोई चुगली करेगा, ना कोई गीबत करेगा। इन्हों सारिया गुनाहों तो बंदा बच जाता है जे मस्जिद च दुनियावी गुफ्तगु ना करे। दीनी बात मसाइल और इलम की गुफ्तगु जिहड़ी वो करनी चाहिए है। उलमाए किराम फरमांदे ने कि अन्नल मलाइका यशकून इलल्लाहि तआला, कि जेडे लोग मस्जिदां दे अंदर बैठ के दूसरियां दी गीबत करदे ने, दुनिया दे विचों बदबू निकलदी है जिस दी वजह तू फरिश्ते अल्लाह दी बारगाह दे अंदर जाके ते उन्हां लोगां दी शिकायत करदे ने कि या अल्लाह तेरे बंदे मस्जिद दे अंदर बैठ के गीबत कर रहे सन, दुनियावी गुफ्तगू कर रहे सन। इसी जिल्द दे अंदर उन्होंने कौल नकल किया, वायुकालो हदीस दुनिया फिल मस्जिदी वफी मजलिस इल्मी वाइंदल मय्यती वफिल मकाबिरी वाइंदल अजानी वाइंद तिलावतिल कुरानी यहबतु सवाब अमल सलासीन सना। फरमांदे ने कि उलमा ने लिखा है कि मस्जिद के अंदर इलम दी मजलिस के अंदर जिथे खालिस इलमी गुफ्तगु हो रही होवे, कुरान हदीस पढ़िया जा रहा होवे, उस मजलिस के अंदर मैयत दे कोल कब्रिस्तान दे अंदर अजान दे दौरान और कुरान मजीद दी तिलावत दे दौरान गुफ्तगु करन दे नाल 30 साल दे अमल जिहड़े ने ओह अकारक हो जांदे, बर्बाद हो जांदे। यानी ये ऐसियां चीजां ने कि मस्जिद दे अंदर गुफ्तगु करांगे तो जिवें कि पहले सुन चुके हो, क्योंकि मस्जिद इबादत वास्ते गुफ्तगु वास्ते नहीं, मजलिस इलम अगर होवेगी उत्थे असीं दुनियावी गुफ्तगु करियां। कोई आलिम दीन है वह कुरान पढ़ रहा है, हदीस पढ़ रहा है, असी विच बह के अपनी बात कर रहे हो भी है, तो वह कुरान और हदीस की बेअदबी है। मैयत दे कोल यानी यह भी मैयत दे कोल गुफ्तगु करना, इस तो मना किया गया कि एक बंदा तुहाडे सामने मुर्दा मौजूद है तो तुसी फिर भी उन्हें छड़ के अपनी गल्लां नूं बैठे हो, तो फिर भी खुदा का कोई खौफ नहीं है। भाई एक दिन साड़ी भी मैयत इसे तरह पई होनी है, मैयत सामने हो तो बंदे नूं खुदा की जात तों डरना चाहिए, बंदे दिल अल्लाह का खौफ पैदा होना चाहिए है। तो जिहड़ा बंदा उत्थे भी अपनियां गल्लां बातां नूं लगा हो तो उस बंदे दे दिल च भी खुदा का डर और खौफ नहीं। इस वास्ते मैयत दे कोल भी दुनियावी गुफ्तगु करन तों मना किया जाता है, और इस वास्ते ही मैयत दे कोल नोहा खानी करन तों भी शरीयत ने रोकिया। जिवें औरतां फौतगी हो जाए तो औरतां रोण लग पैंदियां नोहे करने, जिन्हां नूं पंजाबी च कहिंदे ने वैण करदे, ते जनाब फिर बड़ा कुछ सारी सारी जिंदगी दीआं कहानियां पड़ जांदियां ने, ते जिउंदा भावें सुख दसा ना लैण दित्ता होवे उसले फिर लगदियां ने जनाब सारा जिंदगी दा कट्ठे गुस्सा कढ़न। शरीयत नोहा खानी तो हाल दुआई तो मना कर दिए, रोण तो आंसू बहान तो शरीयत मना नहीं करती। तो इस वास्ते मैयत दे कोल इसे तरह कब्रिस्तान दे अंदर, क्योंकि कब्रिस्तान भी
आखिरत दी याद करन वाली जगह है, उत्थे जाके अल्लाह नू याद कीता जाए, अपनी कबर और अपनी आखिरत नू याद कीता जाए। बंदा ये तसव्वुर करे कि एक दिन मैं भी इस मकाम और इस जगह दे उपर आना है, ते एक दिन मेरे ते भी ऐसा आना है कि साइया मेरे उत्ते भी मिट्टी पा के चलिया जाना है। ते बंदा अगर उत्थे जाके थोड़ा जिहा गौर करे ना, ते बंदे दे दिल विच अल्लाह दा खौफ पैदा हुंदा है, आखिरत का डर पैदा होता है, बंदे का दिल करता है कि यार मैं जाके नमाज पढ़ा, कुछ मैं अपनी कबर वास्ते भी कर लवा। थोड़ा जा जाके तो बंदा कब्रिस्तान के अंदर जाके गौर फिक्र करे सही, बड़े बड़े चौधरी ते बड़े बड़े लैंडलॉर्ड ते बड़े बड़े कड़ियल नौजवान जिड़े किसी नूं खंगण नहीं सन दिंदे, अज मना मिट्टी के थले पए ने, कोई पुरसाने हाल नहीं है, कबरां ते जाण वाला भी कोई नहीं, साल बाद जाके कबर उत्ते पानी छिड़कण वाला भी कोई नहीं है, साल पीछे जाके कबर नु साफ करने वाला भी कोई नहीं है। ऐसे लोग जिड़े अपने कपड़े दे नाल मिट्टी नहीं सन लगन दिती, आज मिट्टी दे थले पए ने, कोई पुरसाने हाल नहीं है, ते पता नहीं अंदर उन्हां नाल की सलूक हो रहा है। मेरे भाइयों, अगर कब्रिस्तान जाके सारियां चीजां सोचिए तो दिल अंदर अल्लाह दा डर पैदा होता है, अल्लाह का खौफ पैदा होता है। इस वास्ते फरमाया कि कब्रिस्तान च भी जाके ते अपनी बात ही ना करते रहे करो, बल्कि उत्थे जाके ते रब नू याद कीता करो। एक बुजुर्ग सन रहमतुल्लाह ताला अलैह, ओ पिंड तू कोई महला सी, पिंड सी ओदे बाहर नुक्कर ते बैठे सन, ते कोई अल्लाह दा बंदा कोलों गुजरिया, उन्हें पूछया बुजुर्गो खैर है, इत्थे बैठे हो की गल है? पिंडों बाहर बिल्कुल ना किसी नाल सलाम ना दुआ। बुजुर्गों ने फरमाया भाई जनिया गल है कि यह जरा लोग है ना, मुल्क जरा इन्हों बंदियां दी, मैं अल्लाह नाल सुलह कराऊ सा भाई, इन्हां दी रब नाल मैं सुलह करा छड़ा, पर यह मनन वाले पास नहीं आते, इन्हों नमाज आलाना यह ओदे भी नहीं आते, कुरान आलाना यह ओदे भी नहीं आते, ये आखे ही नहीं लग रहे, मनते ही नहीं पे रब दे नाल सुलह करन वास्ते, इस वास्ते परेशान होके इत्थे बैठा वा। वो चला गया बंदा जी, कि तो लोगों की सुस्ती है, लोगों की गफलत है कि लोग आखिरत नूं भुल के बैठे ने। वो चंद दिन फिर गुजरे, उस बंदे का वध गुजर होया, तो वह बुजुर्ग जिहड़े ने वह कब्रस्तान च बैठे सन, जिवें साडा कब्रस्तान बिल्कुल रस्ते के उपर है, कई जगह से कब्रस्तान रस्ते के उपर होंदे ने अक्सर जगह से, उधर सिर फट के परेशान होके कब्रस्तान की नुक्कर से बैठे हुए। उस बंदे ने फिर पूछ लिया, बुजुर्गो अज इत्थे आके बैठे हो, तू ना क्या भाई इन्हां बंदियां दी अल्लाह ताला दे नाल सुलह कराना ही चाहता सा, तुसा आख्या जी मुड़ गल करो, मन्ने ने या कोई नहीं मन्ने, उदो भी तुसा क्या सी भाई मनदे नहीं पए, ते अज की आदे ने? उन्हां फरमाया पुत्र अज ये तो मनदे पए ने, पर हुण ओह नहीं मनदा पिया, जिसले वक्त आ उसले इन्हां ना मन्निया, हुण जिले खबर च वागे नूं इन्हां नूं ते पता लग गया है ये तो मनते ने मैं साड़ी सुलह करा, पर हुण ओह नहीं पिया मनदा, हुण ते वक्त गुजर गया होया, हुण ते सारा कुछ अखी नाल वेख लिया है, मजा तां तां हां जिले इन्हां दी जिंदगी है ही अपनी जिंदगी दे विच अपने रब नाल सुलह कर दे, रब दे हुक्म दी पाबंदी कर दे। सानू बुजुर्ग सालिहीन उलामा समझा समझा थक जांदे ने, असी इधरों सुन के ते इधरों निकाल देने आ, ते कदी जनाब असी बात नू सीरियस नहीं लिया कि मर के असी कबरे भी जाना है। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, आखिरत नू याद रखिया करो, क्यों? इस वास्ते कि जिंदगी दा एतबार कोई नहीं, न जाने किसे टाइम भी ये खत्म हो जाए। तो बहरहाल हदीसे कुदसी सुनो, अल्लाह दा फरमान है, खालिके कायनात निशाद फरमाया इन्ना बयूती फी अर्दी अल मसाजिद, अल्लाह फरमांदा है बेशक जमीन दे ऊपर मस्जिदां मेरे घर ने, इन्ना बयूती फी अर्दी अल मसाजिद, अल्लाह फरमांदा है कि जमीन ऊपर मेरे घर मस्जिदां ने, व इन्ना जुवारी फी हा उमारु हा, ते फरमाया कि मेरे घरां दी ज़ियारत करन वाले ओ ने जेड़े मेरे घरां नू आबाद करदे ने, वा इन्ना जुवारी फीहा उमारुहा, जेड़े मेरे घरां नू आबाद करदे ने ओ
ਉਹ ਮੇਰੇ ਘਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਫਤੂਬਾ ਲਿਅਬਦਿਨ ਤਤਹਰਾ ਫੀ ਬੈਤਹੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਜਿਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਚ ਗੁਸਲ ਔਰ ਵਜ਼ੂ ਕੀਤਾ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਬਾਤ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਫਤੂਬਾ ਲਿਅਬਦਿਨ ਤਤਹਰਾ ਫੀ ਬੈਤਹੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਹੈ ਜਿਨੇ ਵਜ਼ੂ ਔਰ ਗੁਸਲ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀਤਾ ਸੁਮਾ ਜ਼ਾਰਨੀ ਫੀ ਬੈਤੀ ਤੇ ਫਿਰ ਚੱਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚ ਆਇਆ ਯਾਨੀ ਮਸਜਿਦ ਚ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਨਾ ਬਾਤ ਦੀ ਕਿ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮਸਜਿਦਾਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਨੂੰ ਆਬਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਔਰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਸਲ ਔਰ ਵਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਫਹਕੁਨ ਅਲਲ ਮਜ਼ੂਰੀ ਅਈ ਯੁਕਰਿਮਾ ਜ਼ਾਇਰਹੂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਮੁੜ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਘਰ ਚਾਵੇ ਉਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚਾਵੇਗਾ ਮੈਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਨਾ ਬਾਈ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਨੇ ਆ ਬਾਈ ਦਾਨਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਵੀ ਆ ਜਾਵੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਤੇ ਮੁੜ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਪੁੱਛਣਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇੰਜੇ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਘਰ ਆਵੇ ਮੁੜ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਵੀ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬੰਦਿਓ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਘਰੋਂ ਪਾਕ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਗਏ ਗੁਸਲ ਵਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚ ਆਓਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿਆਂਗਾ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਹੀ ਭੇਜਾਂ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਅਜਰੋ ਸਵਾਬ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਣਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਗੁਸਲ ਕਰਕੇ ਸਾਫ ਸੁਥਰੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਨਾਲੇ ਜਿਸਮ ਦੀ ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਨਾਲੇ ਦਿਲ ਦੀ ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਨਾਲੇ ਰੂਹ ਦੀ ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਵੀ ਤਹਾਰਤ ਔਰ ਬਾਤਨੀ ਵੀ ਤਹਾਰਤ ਹੈ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਗੁਸਲ ਕਰੇਗਾ ਕੱਪੜੇ ਸਾਫ਼ ਪਾਏਗਾ ਖੁਸ਼ਬੂ ਵੀ ਲਗਾਏਗਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਵੀ ਪਾਕ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਆ ਕੇ ਕਹੇਗਾ ਨਾ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਕੇ ਚੰਦ ਹੈ ਰਿਵਾਇਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਨੀਅਤ ਕਰਕੇ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਓ ਇਸ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਕੰਧਿਆਂ ਤੋਂ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਚੁੱਕ ਲਵੋ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਸਜਦਾ ਕਰੇ ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਕੰਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਗਾ ਕੇ ਕਿ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਵਾਬੀ ਹਮਦੀ ਕਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਪਾਕੀ ਬਿਆਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਭਰਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੰਜ ਮੇਰੀ ਇਹ ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ ਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਇਹਦੀਆਂ ਮੋਢਿਆਂ ਤੋਂ ਇਹਦੀਆਂ ਕੰਧਿਆਂ ਤੋਂ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਚੁੱਕ ਲਓ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਤੂੰ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਰੁਕੂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਜਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਲਈ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦੁਆ ਮੰਗ ਕੇ ਜਾਣ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਸ ਲਈ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੌਲਾ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ ਇਹਦੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਇਹਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਛੱਡੀਏ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਤੇ ਮੁੜੇ ਨਾਲੋਂ ਦੇਣਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾ ਮੈਂ ਉਂਝ ਹੀ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਮੁੜ ਵਾਪਸ ਇਹਦਾ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਬੋਝ ਇਹਦੇ ਕੰਧਿਆਂ ਤੇ ਨਾ ਰੱਖੋ ਮੇਰੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਿਰ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਮੁੜ ਜਾਵੇ ਤੇ ਗੁਨਾਹ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹ ਵਾਪਸ ਹੀ ਲੈ ਆਓ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਵੀ ਪਾਕ ਖੁਦਾ ਦੇ ਘਰ ਚ ਆਇਆ ਬਾਤਨ ਵੀ ਪਾਕ ਤੇ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਸਾਦਤ ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਜੀ ਕੰਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਰਸ਼ ਬੜਾ ਜਾਂ ਘਰ ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਂ ਤੇ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸੁਸਤੀ ਕਰਕੇ ਤੇ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਸਾਦਤ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਮਹਿਰੂਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਅੱਗੇ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਸੁਣੋ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਸਈਦ ਖੁਦਰੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਖਬਰਦਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰੋ ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਅਜ਼ੀਅਤ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾਓ ਯਾਨੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਉੱਚਾ ਉੱਚਾ ਬੋਲਣਾ ਕਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਵੁਜ਼ੂ ਖਾਨੇ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਇੱਧਰ ਜਮਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਵੁਜ਼ੂ ਖਾਨੇ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਪਾਂ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਡਿਸਟਰਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ
मस्जिद दे अंदर जाके दुनियावी गुफ्तगु करके दूसरा नु डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। बुखारी शरीफ अंदर एक हदीस पाके हजरत साहिब बिन यजीद रबीउल्लाह तआला नु फरमांदे ने सहाबी रसूल ओ फरमांदे ने कि मदीना तैयबा दे अंदर मैं मस्जिद नबवी शरीफ दे अंदर बैठा वा, मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मस्जिद मुबारक है, करीम आका अलैहि सलातु वस्सलाम दे विसाले मुबारक तो बाद दी बात है। साहिब बिन यजीद रजी अल्लाह तआला नु फरमांदे ने कि अचानक मैनू किसी ने कंकर मारिया, पत्थर दी रोड़ी जिवें बजरी हुंदी है इंज किसी ने मैनू कंकर मारिया। साहिब बिन यजीद कहंदे जदों मैनू कंकर लगाना तो मैं कंकर मारन वाले वल्लों वेखिया कौन है जिहड़ा मैनू कंकर मार रहा है। फरमांदे ने जदों मैं वेखिया ते जनाबे उमरे फारूक रजी अल्लाह तआला ने उन्हां वल्लों जदों मैं वेखिया उन्हां मैनू इशारा कीता अपने वल बुलाया, मैं उठिया चला गया उमर पाक दे कोल। जी हुजूर हुकम होवे, फरमाया ओ दो बंदे बैठे हुए ने ओ बैठ के आपस अंदर गुफ्तगु कर रहे ने, जाओ उन्होंने बुला के लेके आ। साहिब बिन यजीद कहते नहीं कि मस्जिद नबी शरीफ, हालांकि उस वक्त मस्जिद नबी शरीफ भी छोटी जिनी सी, हजरत उमर पाक ने आके सब तो पहले मस्जिद नू वसी कीता है। मस्जिद नबी दी पहले तौसी करन वाले जनाबी उमर पाक ने फरमाया जा इन्हां नू बुला के ले आ। साहिब बिन यजीद कहंदे ने मैं उन्हां बंदियां दे कोल बुलाया, उन्हां नू क्या तुहानू उमर पाक बुला रहे ने, ओह चलदे चलदे हाजिर हो गए। जी हुजूर हुकम होवे, फरमाया तुसी कित्थों दे रहण वाले हो, आखण लगे असीं ताइफ दे रहण वाले हां, ताइफ दे रहण वाले हां, मदीने आया नमाज दा टाइम होया मस्जिद दे अंदर आ गया। हजरत उमर ने फरमाया जे तुसी मदीने दे रहण वाले होंदे मैं तुहानू सजा देनी सी, लेकिन तुसू बाहरों आयो हो सकदा तुहानू मसले दा पता ना होवे, ए मेरे नबी दी मस्जिद है इत्थे उच्ची आवाज नाल गल नहीं करनी। उमर पाक ने फरमाया आज तुहानू माफ पिया करना मैं इस वजह तो कि तुसी ताइफ दे रहण वाले हो, जे तुसी मदीने दे रहण वाले होंदे ते मदीने वालियां नू चंगी तरह पता है कि मस्जिद नबवी दे अंदर उच्ची आवाज दे नाल गल नहीं करनी, क्योंकि मेरे नबी दी मस्जिद है, ए मस्जिद नबवी शरीफ है, इत्थे बुलंद आवाज दे नाल नहीं बोलना। अगली बात मेरे भाईओ बुजुर्गो दोस्तो, मस्जिद दे अंदर कहका लगा के हंसना ये भी गुनाह है। हदीस पाक दे अंदर इरशाद फरमाया अद्दहकु फिल मस्जिद ज़ुल्मतुन फिल कब्र, सरकारे करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया मस्जिद दे अंदर हंसना कब्र दे अंदर अंधेरा ल्यांदा है। यानी जेड़ा बंदा मस्जिद दे अंदर आके कह के लगांदा है हंसता है वो अपनी कब्र दे अंदर अंधेरा करदा है। अगली हदीस पाक सुनो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तफसीर इब्ने कसीर दे अंदर हदीस पाक, मेरे करीम आका अलैहि सलाम ने फरमाया मेरे गुलामो जान दियो अहलुल्लाह कौन लोग हुंदे ने, अहलुल्लाह दा मतलब है अल्लाह वाले। मेरे करीम आका ने सहाबाए किराम नु फरमाया जान दे ओ अल्लाह वाले कौन ने, अहलुल्लाह कौन ने, सुने अल्लाह ते अल्लाह दा रसूल बेहतर जानदा है। फरमाया इल्लमा उम्मारुल मसाजिद हुम अहलुल्लाह, फरमाया जेड़े मस्जिदां नु आबाद करदे ने वो लोग ही अल्लाह वाले ने, जिहड़े अल्लाह दियां मस्जिदां नूं आबाद करदे ने। मेरे करीम आका अलैहि सलाम ने फरमाया यही अल्लाह वाले लोग ने, अहलुल्लाह ओ लोग ने जिहड़े मस्जिद नूं आबाद करदे ने, किसे भी हवाले दे नाल, मस्जिद दी तामीर दे हवाले दे नाल, मस्जिद दी खिदमत दे हवाले दे नाल, मस्जिद दे अंदर नमाज दे हवाले दे नाल, जिहड़ा मस्जिद नूं आबाद करन दी कोशिश करदा है अल्लाह फरमांदा है ओ आम बंदा नहीं रहिंदा बल्कि अल्लाह वाला बन जाता है। ज
जिंदे कोल इलम आ गया वह इलम वाला हो गया, जिंदे कोल हुनर आ गया वह हुनर वाला हो गया, जिदे कोई फन आ गया वह फन वाला हो गया। तो जेड़ा मस्जिद च आ जाए वह होर कोई नहीं बल्कि अल्लाह वाला हो जाता है, अहलुल्लाह दे अंदर उहदा शुमार हो जाता है। और कितना अजरो सवाब कितना रब राजी होता है मस्जिद के अंदर आने वाले आते हैं। हदीसे पाक सुनो, इमाम इब्ने कसीर ने हदीस लिखी है हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला नु रबी ने कि अल्लाह ताला इरशाद फरमांदा है, यकूलुल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया, व इज्जती व जलाली इन्नी ला हम बि अहलिल अर्द अज़ाबा। अल्लाह फरमांदा है मैनू अपने इज्जत व जलाल की कसम है, जितने लोग जमीन ते गुनाह करते ने, जितने लोग जमीन के उपर बुरे कम करते हैं, रब फरमांदा है मैंने अपने इज्जत व जलाल की कसम है मैं चाहना वा कि इन्हों अजाब देवा। फाइजा नजर तु इला उम्मारी बयूती वाइलल मुतहाबीना फिया वाइलल मुस्तगफिरीना बिल असराफी सरफ तु जालिकानहुम। अल्लाह फरमांदा जदों मैं इन्हों अजाब देना चाहना वा फिर मैं वेना वा मेरिया मसीता नू आबाद करन वा फिर जो मैं मस्जिदां नू आबाद करन वालियां नू वेखना वा तो फिर मैं अपना अजाब हटा लैना, जो मैं इन्हां दियां कम्मां नू वेना उसले मैं चाहना कि इन्हां नू अजाब देवा, पर जो मैं मस्जिदां नू आबाद करन वालियां नू नमाजियां नू वेखना उदो अल्लाह फरमांदा मैं अपने अजाब नू हटा लेना। वाइलल मुतहाबीना फिया और जो उन्होंने लोगों को वेखना जेडे एक दूसरे के नाल मुहब्बत प्यार सिर्फ मेरी रजा वास्ते रखते ने, उन्होंने आपस अंदर सलाम दुआ फकत मैं रब की रजा वास्ते हुंदा है, दुनिया की कोई जरूरत उन्होंने मकसद नहीं हुंदी। अल्लाह फरमांदा ते तीसरा ओ ग्रोह जेडे सुबह उठ के सहरी टाइम ते इस्तिगफार करदे ने, ये तीन ग्रुप मस्जिदां नू आबाद करन वाले, अल्लाह की रजा की खातर एक दूसरे नाल मुहब्बत करन वाले और सहरी टाइम उठ के ते इस्तिगफार करन वाले। आरफे खड़ी रूमी कश्मीर मियां मुहम्मद बख्श साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आ फरमांदे ने पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाज़ा बख्शिश मंगने वाले कारण खुला है दरवाजा, बख्शिश मंगने वाले कारण खुला है दरवाजा। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे करीमा अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह फरमांदा है ये तीन ग्रुप ऐसे ने जिन्हां दी वजह तो मैं अपना अजाब हटा लेना वा, एक मस्जिदां नू आबाद करन वाले, दूसरा मेरी रजा दी खातर आपस अंदर मुहब्बत करन वाले, तीसरे सुबह सहरी टाइम उठ के इस्तिगफार करन वाले। ए ओ लोग ने जिन्हां दी वजह तो मेरा अजाब इन्हां तू हट जांदा है। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों ये मस्जिद अल्लाह दा घर है, इसनू आबाद करना, इस दे अंदर आके नमाज पढ़ना, इसकी खिदमत करना, इसकी जरूरियात का ख्याल रखना, यह साडे सारयां दा शरई हक भी बनता है, अखलाकी हक भी बनता है। बंदा होण दा तकाजा भी एवें है कि जिवें असीं अपने घर नूं बनाउण संवारन दी कोशिश करने आं, इंजे कोशिश करिए कि अल्लाह दे घर नूं भी सोहणा बनाया जाए। अपना जनाबे मन असीं हर हर बंदे ने अपना अपना घर बनाया हुंदा है अच्छा खूबसूरत, ते अल्लाह
ਦਾ ਘਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ। ਸਭ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਹੋ ਸਕੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਅੱਜ ਇਸ ਮੌਜੂ ਨੂੰ ਵਾਈਂਡ ਅਪ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਲੋਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾਈ ਕਰੋ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨ ਦੀ, ਤਾਂ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿਣ, ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅਖਰਾਜਾਤ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿਣ। ਕਈ ਸਾਰੇ ਖਰਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬਿੱਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਫਰਾਦ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦਾ ਬਿੱਲ ਤਾਰਦੇ ਹੋ, ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਹਜ਼ਾਰ ਬਿੱਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਘਰ ਚ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਦੋ ਪੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਸਤਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੋ ਲਾਈਟਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ 40 ਪੱਖਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 40 ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ ਲਾਈਟਾਂ ਵੀ ਹੈ। ਤੇ ਘਰ ਤੁਸੀਂ 4 ਤੋਂ 5 ਬੰਦੇ ਨਾਣ ਦੋ ਨਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਪੰਪ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਪੂਰੇ ਮਹੱਲੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਵਜ਼ੂ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸੋਚੋ ਉੱਥੇ ਕਿਤਨਾ ਪੰਪ ਚੱਲਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਕਿ ਸਾਰੇ ਅਖਰਾਜਾਤ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਹੋਣ ਤੇ ਖਰਚੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਜੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹੋਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਫੀਸਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਮਸਜਿਦ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਰਚਾ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਨਾ ਉਹ ਫੀਸ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਸਮਝ ਆਈ ਨਾ? ਦੋਵੇਂ ਕੰਮ ਹੀ ਨੇ, ਇਹ ਚਲਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਤਾਮੁਨ ਨਾਲ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਹਰ ਹਫ਼ਤੇ ਆਪਣੇ ਰਿਜ਼ਕੇ ਹਲਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਜਿਵੇਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ, ਘਰ ਦੇ ਅਖਰਾਜਾਤ, ਕਿਰਾਏ ਦਾ ਹਿੱਸਾ, ਇੱਕ ਲਿਸਟ ਬਣਾਈ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਉਸ ਲਿਸਟ ਵਿੱਚ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਨੂੰ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਤੋ 3 ਜੁਮਿਆਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਚਲਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਕੁਝ ਸਫ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ, ਕੁਝ ਤੇ ਆ ਗਈਆਂ, ਕੁਛ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਤੱਕ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ 12-13 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਆ ਪੇਪਰ ਜਿਹਾ ਲਗਵਾਇਆ, 12-13 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖਰਚਾ ਹੋਇਆ। ਉੱਪਰਲਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਰੁਕਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਰੁਕਿਆ ਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਾਤ ਖਤਮ। ਆਪ ਹਜ਼ਰਾਤ